दोस्तों, अगर आपके पास बाइक है, कार है, ट्रक है, उसको चोरी का डर सता रहा है, तब जो अब घबराने की जरूरत नहीं है दोस्तों। एक छोटा सा जीपीएस अपने गाड़ी में लगा लीजिए और इस तरह से आप सेफ्टी कर सकते हैं। आप घर बैठे अपने गाड़ी का अगर चोरी होता है तो बंद कर सकते हैं, लाइव लोकेशन ट्रैक कर सकते हैं, यानी हर तरह से दोस्तों आप ट्रैक कर सकते हैं अपने गाड़ी को और चोरी होने से बचा सकते हैं। तो एक छोटा सा जीपीएस लगाइए और आपका बाइक है, आपका कार है, आपका ट्रक है, तो उसे आप चोरी होने से बचाइए। तो नंबर चला निकाल कॉल कीजिए, कीजिए। और भी तरह का अगर आपको जीपीएस सिस्टम मंगाना है तो यहाँ से मंगा सकते हैं। तो नंबर चला निकाल कॉल कीजिए। तब तक नमस्कार, धन्यवाद, जय।